गुड मॉर्निंग दोस्तों। आज के दिन एक नया कस्टमर आया है, उनका प्रॉब्लम क्या है देखेंगे, उसके बाद क्या होता है देखेंगे। बोलो क्या हुआ है? चार्जिंग नहीं हो रहा है फ़ोन का। कौन सा मोबाइल है? ओप्पो। ओप्पो A15। चार्ज नहीं हो रहा है? चार्ज नहीं हो रहा है। कितने दिन हुआ है? वो 2-3 दिन। तो दोस्तों हमारा चार्जिंग का काम एकदम सक्सेस हुआ है। देखो एम्पेयर ले रहा है। तो दोस्तों हमने ये फ़ोन रेडी कर दिया है, अभी कस्टमर के हाथ में देने वाले हैं, उनका रिव्यू पूछते हैं। अभी हमारा काम कैसा लगा बोल दिए। बहुत बढ़िया लगा काम। आपका काम देख के मेरे को पसंद आ गया।